दोस्तों आप लोगों के डिमांड पर आज इस वीडियो में मैं आपको हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद बाकी प्लैनेट्स की आवाज सुनाने वाला हूँ। पिछले वीडियो में मेरे कई व्यूअर्स ने मुझे कमेंट में ये सवाल किया था कि जब स्पेस में साउंड को ट्रेवल करने के लिए कोई मीडियम ही नहीं है तो फिर ये साउंड कैसे रिकॉर्ड हुआ। दोस्तों आपका सवाल बिल्कुल सही है। खैर ये आवाज स्पेस मिशन के दौरान स्पेसक्राफ्ट में लगे हाईटेक डिवाइसेस के थ्रू कैप्चर किया गया रेडियो फ्रीक्वेंसी है, जिसे हम साउंड वेव में कन्वर्ट करके सुन रहे हैं। अब चलिए प्लैनेट्स की आवाज सुनते हैं। अगर पॉसिबल हो तो ईयरफोन का यूज जरूर करना यार।